तो आज आ गए थे अपने पुराने कॉलेज बच्चों को लेने और अपने प्रिंसिपल सर के लिए 2 लाइन हो जाए प्यारी सी कमेंट में। मगर कुछ भी कहो, लग बड़े हैंडसम रहे सर जी। और बच्चों को कॉलेज से लेके निकल लिए घर के लिए और घर जाकर पता लगा कि लाना है नया फ्रिज। तो बिना देरी किए पहुंच गए सितारों शॉप पर। मगर फ्रिज के देख कितने बढ़िया बढ़िया डिजाइन ले जाएगा फूलों वाला, इतना तो पता ही है। कहा था ना फूलों वाला जाएगा, देखो कर लिया पसंद ये वाला। तो फटाफट से फ्रिज को पैक करा कर रखवा दिया ट्री के ऊपर। और चच्चा ने पीछे रखवा तो लिया है मगर ऊंचा उचक ना जाए इनकी ट्री। और चच्चा हैवी ड्राइवर निकले तो कह नहीं सकते। और फ्रिज तो फर्राटे से पैक करा दिया और पानी के मटके में रखेंगे। इसी मारे जाके फटाफट से बोतलें भी उठा ली। अब देखो चच्चा कितनी देर में आते हैं फ्रिज को लेकर। और ब्लॉग पसंद आया हो तो फॉलो कर लो, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।